बच्चों, ये है ट्रेंचर। इंग्लिश में इसे ट्रेंचर कहते हैं और हिंदी में इसे ट्रेंचर ही कहा जाता है। जमीन में लंबी खाई बनाने के लिए पानी की पाइपलाइन और बिजली की केबल डालने में मददगार। बच्चों, ये है पेवर मशीन। इंग्लिश में इसे पेवर मशीन कहते हैं और हिंदी में इसे पेवर मशीन ही कहा जाता है। सड़क बनाने में डामर बिछाने के लिए यह सड़क को सपाट और मजबूत बनाती है। बच्चों, ये है टावर क्रेन। इंग्लिश में इसे टावर क्रेन कहते हैं और हिंदी में इसे टावर क्रेन ही कहा जाता है। गगनचुंबी इमारतों में स्टील और कंक्रीट ऊपर ले जाने के लिए यह बहुत ऊंचा होता है और लंबी दूरी तक सामान उठा सकता है। बच्चों, ये है टेलीहैंडलर। इंग्लिश में इसे टेलीहैंडलर कहते हैं और हिंदी में इसे टेलीहैंडलर ही कहा जाता है। भारी सामान ऊंचाई पर पहुंचाने के लिए इसमें लंबा हाइड्रोलिक हाथ होता है। बच्चों, ये है क्रॉलर लोडर। इंग्लिश में इसे क्रॉलर लोडर कहते हैं और हिंदी में इसे क्रॉलर लोडर ही कहा जाता है। मिट्टी या पत्थरों को उठाने और ले जाने के लिए इसमें ट्रैक लगे होते हैं जिससे यह खराब रास्तों पर भी चल सकता है। बच्चों, ये है स्क्रैपर। इंग्लिश में इसे स्क्रैपर कहते हैं और हिंदी में इसे स्क्रैपर ही कहा जाता है। जमीन से मिट्टी हटाकर उसे दूसरी जगह डालने के लिए बड़ी सड़कों और एयरपोर्ट बनाने में उपयोगी। बच्चों, ये है कंपैक्टर। इंग्लिश में इसे कॉम्पैक्टर कहते हैं और हिंदी में इसे कंपैक्टर ही कहा जाता है। मिट्टी और कंक्रीट को दबाकर मजबूत बनाने के लिए सड़क और बिल्डिंग की नींव में जरूरी। बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक। इंग्लिश में इसे कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं और हिंदी में इसे कंक्रीट पंप ट्रक ही कहा जाता है। ऊंचाई पर कंक्रीट पंप करने के लिए ऊंची इमारतों में इस्तेमाल होता है। बच्चों, ये है ड्रैग लाइन एक्सकेवेटर। इंग्लिश में इसे ड्रैग लाइन एक्सकेवेटर कहते हैं और हिंदी में इसे ड्रैग लाइन एक्सकेवेटर ही कहते हैं। बड़ी नदियों, बांधों और खदानों में खुदाई के लिए इसमें लंबा रस्सी वाला बाल्टी सिस्टम होता है। बच्चों, ये है टनल बोरिंग मशीन। इंग्लिश में इसे टनल बोरिंग मशीन कहते हैं और हिंदी में इसे टनल बोरिंग मशीन ही कहा जाता है। सुरंग बनाने के लिए यह मशीन पहाड़ और जमीन के अंदर रास्ता बनाती है।